हेलो एवरीवन, नोटिफिकेशन बेल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जो भी कैंडिडेट झारखंड हाई कोर्ट का वैकेंसी अभी भरे हैं, जान लीजिए JHC का जो वैकेंसी फिल अप किए हैं टाइपिंग वाला, उनको मैं एक जानकारी दे देता हूँ। काफ़ी अच्छी जानकारी है। एडवर्टाइजमेंट में खुल करके उन्होंने उतना नहीं बतलाया है। ये पिछले साल क्या 2016 या 17 में वैकेंसी जो निकला था, वो जान लीजिए टाइपिंग, ये मत समझिएगा कि ये इजी लेते हैं। ये टाइपिंग इनका बहुत टफ है निकालना। जान लीजिए अभी जो बिहार सिविल कोर्ट है, उससे भी इनका टाइपिंग बहुत टफ है। अब आप कहिएगा क्यों टफ है, मैं सारा चीज़ बतला देता हूँ। देखिए, ये क्या करते हैं, आपको इंग्लिश टाइपिंग उतना इम्पोर्टेंट नहीं है जितना इसमें हिंदी टाइपिंग इम्पोर्टेंट है, जान लीजिए। क्योंकि देखिए, ये सिर्फ क्वालिफाइंग खोजेंगे, ठीक है। और हिंदी में दिए हैं क्या, जो 300 वर्ड दिए हैं, कितना में 10 मिनट में मारने के लिए। और इंग्लिश दिए हैं 200 वर्ड 5 मिनट में मारने के लिए, ठीक है। अब देखिए, ये जो मेरिट जो बनाते हैं, मेन किस पे बनाते हैं, ये बनाते हैं हिंदी टाइपिंग पर मेरिट बनाते हैं, जान लीजिए। जिनका अगर हिंदी टाइपिंग अच्छा होगा, वही कैंडिडेट जान लीजिए मेरिट लिस्ट में आएंगे। दूसरा एक और है मेरिट लिस्ट में आने का तरीका, वो भी मैं बतलाता हूँ, वो भी मायने रखता है। दूसरा क्या है, जो आप वर्ड इसमें रिपीट कर सकते हैं। अब मान लीजिए आप 40 का स्पीड मार दिए, ठीक है, 5 मिनट में, 5 मिनट से कम में मार दिए, 3 मिनट में ही मान लीजिए आप मार दिए 200 वर्ड। तो फिर उसको आप 2 मिनट में चाहेंगे तो उस 200 वर्ड को रिपीट करते हैं, तो वो स्पीड क्या होगा, आपका बूस्टअप होगा और आपका नंबर काफ़ी ऊपर तक जाएगा। हिंदी में अगर आप मान लीजिए हिंदी को 7 मिनट में मार दिए 300 वर्ड, तो नेक्स्ट जो आपको समय मिला उसमें आप मारिए एक्यूरेसी के साथ। तो आपको मान लीजिए 30 वर्ड है, 35 आ गया, 40 आ गया, तो वो मेरिट में सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट डालेगा हिंदी। जान लीजिए हिंदी जो है बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट डालेगा मेरिट में। दूसरा नंबर क्या है, अगर इसमें सोचते होंगे कि जो स्ट्रोक देता है, ये स्ट्रोक नहीं देता है, वर्ड नहीं, बस लिमिट रहता है वर्ड, आपको 200 वर्ड ही मिलेगा। जान लीजिए अगर इसमें एक गलती किए तो डायरेक्ट 39 के स्पीड पर आप आ गए। हिंदी में भी वही चीज़ रहेगा, वर्ड रहेगा, एक गलती किए 29 का स्पीड आ जाएगा। हाँ, समय कम रहेगा तो चलिए ठीक है, उसमें एरर होगा तो चलिए समय बचेगा तो उसमें उतना रिपीट करने के लिए दिया जाता है, वो चीज़ कर सकते हैं, कहीं कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगा। यही जानकारी थी दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और अधिक से अधिक ग्रुपों में शेयर कर दीजिएगा, ताकि कोई भी कैंडिडेट हो जो कन्फ्यूजन में होंगे टाइपिंग के बारे में, उनका कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और हाँ दोस्तों, मैं पटना सिविल कोर्ट का जो एग्ज़ाम हुआ है उसके बारे में भी जानकारी देते रहता हूँ। आप चैनल पर जा कर के देख भी सकते हैं वीडियो, कई सारे इम्पोर्टेंट जानकारी मैंने दिया है। तो प्लीज़ दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अधिक से अधिक ग्रुपों में वीडियो को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।